तो दोस्तों नमस्कार। देखिए जो मरचा हम लगाए थे NSCH का 6007 नंबर, इसमें अभी देखिए धनिया पूरा हार्वेस्टिंग हो चुका है दोबारा। अब इसको सोहवा करके इसमें देखिए जो हम 6-7 प्रकार का खादर मिक्स किए थे इसमें आप देख सकते हैं। देख करके इसको दोनों साइड से मिट्टी चढ़ा देंगे और मिट्टी चढ़ाने के बाद इसकी सिंचाई करेंगे। तो आज हम लोग का 10 दिसंबर 2023 है और 5 से 7 दिन के बाद फिर इसका ग्रोथ देखिएगा। आप यकीन नहीं कीजिएगा कि इन खादर के चलते 5 से 7 दिन में कितना ज़बरदस्त इसका पौधा होता है। तो आज 10 दिसंबर है, 20 या 21 को फिर हम इसका अपडेट डालेंगे। फिर आप लोग बताइए कि ग्रोथ इसका कैसा रहा।